जब भी हमें चीख आती है तो हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? तो देखो, सबसे पहले ये समझो कि हमें चीख क्यों आती है। जब भी हमारी नाक में कुछ ऐसे पार्टिकल्स जैसे डस्ट या परफ्यूम वगैरह घुस जाते हैं और नाक में इरिटेशन करते हैं, तो दिमाग के पास सिग्नल जाता है। तो दिमाग बोलता है कि भैया ये पार्टिकल शरीर को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो फटाफट इन्हें बाहर का रास्ता दिखाओ। और तुरंत हमें छींक आ जाती है ताकि जो गंदे पार्टिकल्स हैं वो बाहर निकल सके। इसी वजह से हमें छींक आते ही हमारी आंखें बंद हो जाती हैं। आपको छींक घर पे ज्यादा आती है या बाहर? कमेंट में नीचे जरूर बताइएगा।